अगर आप चाहते हैं कि आप लोगों के सामने जलील ना होना पड़े और लोग आपकी इज्जत करें तो आप लोगों से मांगना छोड़ दें अगर आप चाहते हैं कि आपको लोगों के सामने जलील ना होना पड़े और तो लोग आपकी इज्जत करें तो आप

इससे क्या होगा कि जब आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो इसको आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा ऊंची आवाज़ में आपकी जो आवाज़ है वो रिकॉर्ड होगी तो मैं इसे सबसे कम रखूँगा ताकि ये नॉइस कम से कम कैप्चर करे और जो मेरी आवाज़ निकले वही ये कैप्चर करे ज़्यादा उसके बाद ये प्ले का बटन है और उसके आगे वाला पॉज का बटन है फिर उससे आगे रिकॉर्डिंग वाला बटन है तो अब हम लोग सिंपल रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं और फिर इन बटनस के बारे में भी बात करते हैं मज़ीद तो आपने जो भी रिकॉर्डिंग इसमें करनी है वो आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं तो मैं इसके अंदर एक छोटा सा फकररा पढ़ूंगा तो उसी से ही उसी को हम आगे एडिट करना सीखेंगे प्रोफेशनल अंदाज़ में इंशाल्लाह तो सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पर रेड बटन के ऊपर क्लिक कर देना है जैसे ही आप रेड बटन के ऊपर क्लिक करेंगे जहाँ पर मेरी पहले से रिकॉर्डिंग हुई है इसलिए मेरे पास कुछ ऐसे ऑप्शन आ रहे हैं तो मैं यहाँ पर डिस्कॉर्ड एंड क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक कर दूँगा जब आप लोग भी पहले रिकॉर्डिंग कर लेंगे उसके बाद आपके पास भी हर बार यही ऑप्शन आएगा इसलिए आपने सेंटर वाला जो बटन है ना डिस्कॉर्ड एंड क्रिएट न्यू फाइल इसके ऊपर आपने क्लिक करना है तो न्यू जो फाइल है वो इसमें ओपन हो जाएगी अच्छा जैसे ये क्रिएट होगी तो ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देगा तो फिर हम इसमें आगे देखते हैं तो मैं यहाँ पर डिस्कॉर्ड एंड क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप लोग जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपकी ऑडियो यहाँ पर रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो चुकी है तो अब हमने यहाँ पर क्या करना है अब हमने इसके ऊपर पढ़ना स्टार्ट कर देना है जैसे कि मैं बोलता हूँ यहाँ पर अच्छा इसका आपने मुंह अपनी तरफ थोड़ा सा घुमा लेना है ठीक है जहाँ पर आपका माइक्रोफोन है माइक्रोफोन को आपने अपने मुंह की तरफ थोड़ा सा कर लेना है बिल्कुल सामने नहीं करना बिल्कुल सामने करेंगे तो उसमें फूंको की आवाज़ साथ में जाएगी जो कि अच्छा साउंड नहीं करेगी अगर आप चाहते हैं कि आपको लोगों के सामने जलील ना होना पड़े और लोग आपकी इज्जत करें तो आप लोगों से मांगना छोड़ दें तो इस तरह से जैसे ही आपकी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाए अब हम इसे यहाँ से सुनकर देखते हैं और जो इसे हमें चाहिए वो रखेंगे और जो नहीं चाहिए वो हम काट देंगे सबसे पहले हम सुनते हैं अच्छा तो यहाँ पर ये जो हिस्सा है वो पहले वाला पहले वाला जो हिस्सा ये हमारे काम का नहीं है तो इसे हमें काटना है ये ऊपर आपको स्लाइडर नज़र आ रहा है अपने सिंपल इस स्लाइडर को ला कर वहाँ तक छोड़ देना जहाँ पर आपको मतलब जहाँ तक काट लो आपको नहीं चाहिए उसके बाद हम आगे सुनते हैं थोड़ा सा और जो हिस्सा हमें चाहिए सिर्फ वही रखेंगे बाकी डिलीट कर देंगे तो मैं इसका यहीं तक हिस्सा रखना चाहता हूँ बाकी हिस्सा मुझे नहीं चाहिए तो मैं सिंपल यहाँ से सेकेंड वाला स्लाइडर लूँगा और इसे मैं कुछ यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर ला कर छोड़ दूँगा तो ये हमारा हिस्सा यहाँ पर सेलेक्टेड हो गया कि यही वाली ऑडियो हम इसमें रखेंगे बाकी सारी इसमें से डिलीट हो जाएगी तो अब हमने सिंपल क्या करना है हमने यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन नज़र आएगा हमें नीचे आएंगे ट्रिम इन्वर्स डिलीट इसके ऊपर आपने सिंपल क्लिक करना है जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे सिर्फ वही हिस्सा रह जाएगा बाकी सारा यहाँ से डिलीट हो जाएगा अब हमने सबसे पहले इसमें से थोड़ी सी नॉइस रिडक्शन करनी है क्योंकि कंप्यूटर चल रहा है तो उसकी आवाज़ भी इसमें आ रही होगी तो मैं सिंपल यहाँ पर क्या करूँगा थ्री डोर्स के ऊपर जाऊँगा और सिंपल इफेक्ट्स के अंदर जाऊँगा और यहाँ से नीचे जाते हुए नॉइस रिडक्शन के ऊपर क्लिक कर दूँगा और सिंपल अप्लाई कर दूँगा क्योंकि मेरे नॉइस बहुत कम है तो इसलिए मैं इसे सिंपली रखूँगा तो ये देखें इसमें से जो नॉइस स्टार्ट में आपको नज़र आ रही थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है उसके बाद सिंपल मैं यहाँ पर थ्री डोर्स के ऊपर दोबारा से क्लिक करता हूँ और इफ़ेक्ट्स में जाता हूँ और नॉर्मलाइज़ कर देता हूँ इससे क्या होगा कि इसके जो लेवल्स हैं वो फिर से अपनी जगह के ऊपर आ जाएंगे तो अभी तक हमारे इसके ऊपर एज सच कोई भी इफेक्ट जो है वो नहीं लगे अब हम इसके ऊपर इफेक्ट्स लगाना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले आपने यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है इफेक्ट्स के अंदर जाना है और यहाँ से नीचे जाते हुए आपने सिंपल इसके ऊपर कंप्रेसर को अप्लाई करना है अच्छा कंप्रेसर की आप सेटिंग अपने हिसाब से भी कर सकते हैं लेकिन जो डिफ़ॉल्ट होती है ना किसी सॉफ्टवेयर की वो बेस्ट होती है कंप्रेसर में आप वही लगा सकते हैं मैं अप्लाई कर देता हूँ सिंपल लेकिन जो अगला इफेक्ट हम लगाने वाले उसे आपने गौर से समझना है अगर उसमें आपकी गलती हुई तो फिर आप लोग रिजल्ट अच्छा नहीं हासिल कर सकेंगे तो हम लोग सिंपल यहाँ पर थ्री डोरस के ऊपर क्लिक करते हैं इफेक्ट्स में जाते हैं और यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं और इक्वलाइजर एंड एम्पलीफायर के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो ये यह कुछ यहाँ पर सेटिंग्स हुई पड़ी हैं मैं यही वाली अप्लाई करूँगा अगर मैं अपने मोबाइल में यूज़ करूँगा तो आप लोग कैसे अपनी आवाज़ के हिसाब से बना सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ पहले जो तीन स्लाइडर्स हैं इसमें बत्तीस बासठ और एक वाला ये हमारी जो बेस वाली आवाज़ है जैसे मैं भारी आवाज़ में अगर बोलूँ तो मेरी भारी आवाज़ के ऊपर ये फोकस करेंगे या फिर अगर हम बारीक भी बोल रहे हैं तो अगर हम इसे ऊपर की तरफ लेके जाएंगे तो हमारी आवाज़ में जो भारीपन है वो इन तीन जो स्लाइडर्स हैं इनकी मदद से आएगा और जो लास्ट वाले तीन हैं वो हमारी जो है वो शार्प वॉइस जो कि बारीक आवाज है कोई ऐसी आवाज़ जो कि क्रिस्प करने के लिए हमें हम इसे इस्तेमाल करते हैं मतलब कि ऑडियो को लोगों को सुनने में भी मदद मिले अगर हम इसे बिल्कुल ख़त्म कर देंगे तो हमारी जो ये बेस वाली वॉइस हैं ये बहुत ज़्यादा भारी हो जाएंगी जो हम बोल रहे होंगे उसकी हमें समझ नहीं आएगी तो हमने सिंपल क्या करना है जो मैंने की हूँ या सेटिंग अगर आप लोग भी यही कर लेंगे तो आपकी आवाज़ बेहतरीन बन जाएगी इन तो इसमें आपने 32, बासठ और 125 को थोड़ा थोड़ा इस हिसाब से अपने हिसाब से बड़ा ऊपर ऊपर कर लेना दें और लास्ट में चार हज़ार को ऐसी रहने दें और आठ हज़ार और सोलह हज़ार को आप थोड़ा थोड़ा ऊपर कर लें तो मैं जैसी अप्लाई करता हूँ तो जो मेरी कुछ ऑडियो जो है वो कुछ ऐसी हमें नज़र आना शुरू हो जाती है अगर तो आप लोग सिंपल अपने YouTube चैनल के लिए एडिट कर रहे हैं ऑडियो को तो आप लोगों की यहाँ पर एडिटिंग मुकम्मल हो चुकी है आप लोग यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक करके इसे सेव कर सकते हैं अगर आप लोग हदीसी पाक का चैनल बना रहता है बनाया हुआ है आपने या फिर अकवाले ज़रिए हो गए या फिर आप लोग क्या कहते हैं पोइट्री वगैरह या इस तरह के कोई दूसरे चैनल्स हैं जिसके अंदर थोड़ा सा रिवर्ब का एलिमेंट भी मौजूद होता है तो वो भी आप साथ में लगाना चाहते हैं तो आप लोग सिंपल क्या करेंगे इधर थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे इफेक्ट्स के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोग नीचे आ जाएंगे रिवर्ब में रिवर्ब के ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो मेरी कुछ सेटिंग इस तरह की आपको शो हो रही है ठीक है तो ये बिल्कुल कम लगी हुई है कि इसमें रिवर्ब मालूम भी हो लेकिन हमारी ऑडियो है वो भी क्लियर साउंड हो एक तो नेक्स्ट आप लोग क्या करेंगे अगर आप लोगों को यही सेटिंग अच्छी लगती है तो आप कर लें बाकी आप इसमें रूम साइज़ और रिवर्ब टाइम को आप थोड़ा बहुत छेड़ सकते हैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और इसे अप्लाई कर दूंगा अप्लाई करने के बाद लास्ट इफेक्ट अगर लगाएं तो आपकी मर्जी नहीं लगाएं तो आपकी मर्जी वो अक्सर जो मतलब के बयान वगैरह होते हैं आ, हैवी किस्म के जो तकरीर नुमा होते हैं उनमें आप यूज़ कर सकते हैं जैसा कि यहाँ पर एको के नाम से मैं मिल रहा है तो इसमें मैंने कुछ ऐसी सेटिंग बनाई हुई है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है जो हम सादा वॉइस के ऊपर लगा सकते हैं मतलब कि पोइट्री के हिसाब से तो इस तरह से आपका एको भी लग गया रिवॉल्व भी लग गया सारे इफेक्ट लग गए और आपकी आवाज़ जो हो गई है वह बिल्कुल फाइनल आपने अप्लाई करना है यहाँ पर अप्लाई करने के बाद आप सिंपल यहाँ से क्या कर सकते हैं यहाँ पर जाएँ फिर से इफेक्ट्स में जाएँ और यहाँ पर एक बार नॉर्मलाइज कर दें ताकि इसके लेवल जो हैं वो सेट हो जाए उसके बाद आपने सिंपल क्या करना है सेव के ऊपर क्लिक कर रहा है क्लिक करना है यहाँ पर एम थ्री की जगह पर हमने वेव को सिलेक्ट कर लेना है जो कि बड़ा ही अमेजिंग प्रीसेट है तो इसे हम लोग यहाँ पर सेव कर लेंगे इसमें आपकी डिटेल्स जो हैं वो ज़ाया नहीं जाती सिंपल आपने सेव के ऊपर क्लिक कर देना है जैसे आप सेव करते हैं तो ये आपके मोबाइल के अंदर सेव हो जाती है आपके मोबाइल के अंदर एक ऑडियो वाले सेक्शन में जाकर देखेंगे ना तो वहाँ पर लेक्सिस ऑडियो एडिटर के नाम से एक, एक सेक्शन बन जाएगा उसके अंदर आपको ये ऑडियो मिल जाएगी वहाँ से आप लोग इसे सिंपल यूज़ कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़